तीन दोस्त पार्क में खेल रहे थे। तभी वहाँ पर एक मैजिकल फ्रिज आ जाता है, जिसे देखकर पहला दोस्त कहता है, अरे वाह, ये तो एक जादुई फ्रिज लगता है। मेरे पास एक चॉकलेट है, क्यों ना मैं इस मैजिकल फ्रिज से उस चॉकलेट का कुछ बना दूं? और जादू से वो चॉकलेट एक चॉकलेट केक में बदल जाती है। तभी दूसरा दोस्त कहता है, लेकिन मेरे पास तो चॉकलेट नहीं है, मेरे पास दूध का ग्लास है, मैं इससे कुछ बनाकर देखता हूँ। मैजिकल फ्रिज उसके दूध से एक स्ट्रॉबेरी शेक बना देता है। यह देखकर तीसरा दोस्त बोला, अरे भाई, ये तो कमाल हो गया, तुम दोनों के तो मजे ही आ गए, इतना सारा जादू हो गया। लेकिन मेरे पास तो सिर्फ ये नींबू ही है, मैं इसका क्या बनाऊं? चलो ट्राई करके देखता हूँ। और उसे मिल जाता है नींबू से नींबू का जूस। हुआ ना जादू, आया ना मजा।